सो हेलो गाइज, वेलकम टू बैक ऑन अदर वीडियो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एवी प्लेयर से ट्रेंडिंग रिंगटोन वीडियोज़ बनाना सिखाऊंगा, जो कि दोस्तों देखने में काफ़ी ऑसम लगता है और इस प्रकार के रिंगटोन वीडियोज़ पे काफ़ी व्यूज़ भी आता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी कुछ इस प्रकार के रिंगटोन वीडियोज़ बनाना सीखना है तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार की अमेजिंग वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, आइए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक टेम्पलेट को डाउनलोड कर लेना है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वहां जाके इजीली टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हैं। टेम्पलेट को डाउनलोड करने के बाद आपको उसको एडिट करना है। तो एडिट करने के लिए सिंपली आपको एवी प्लेयर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। एवी प्लेयर एप्लीकेशन ओपन होने के बाद सिंपली आपको अपने मोबाइल को रोटेट कर लेना है। दोस्तों, हमने अपने मोबाइल को रोटेट कर दिया है। रोटेट करने के बाद सिंपली आपको इस आइकन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लोड फ्रॉम फाइल का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड पेज ओपन कर लेना है और आपने जो अभी टेम्पलेट डाउनलोड किया है उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको उस टेम्पलेट पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको इस टेम्पलेट को एडिट करना है। तो एडिट करने के लिए सिंपली आपको इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में चले जाना है। सबसे लास्ट में आपको दो पार्टिकल्स दिख जाएंगे। तो सबसे पहले पार्टिकल्स पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओवरले में जाना है और जो काउंट लिमिट 1 है इसको आपको यहाँ पे 265 कर देना है। तो हम इसे 265 कर देते हैं। देन आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड पार्टिकल्स पे जाना है और उसके बाद आपको फिर से ओवरले में जाना है और जहाँ पे काउंट लिमिट यहाँ पे भी 1 है तो इसको भी हम 265 कर देते हैं। तो हमने इसको भी 265 कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे इमेज यूट्यूब का एक ऑप्शन दिखेगा। तो दोस्तों, ये हमारे यूट्यूब चैनल का वाटरमार्क है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो जो विजिबल इनेबल इसे आप यहाँ पे डिसेबल कर देना है। अगर आप चाहते हैं हम अपने यूट्यूब चैनल का लोगो लगाना तो सिंपली आपको इनेबल करना है और आपको इमेज पे जाना है और कस्टम इमेज पे जाना है और यहाँ पे आप पिक इमेज करके आप अपने यूट्यूब चैनल का वाटरमार्क लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे लोगो पे आना है। दोस्तों, ये हमारे यूट्यूब चैनल का लोगो लगा हुआ है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे डिसेबल कर देना है। जो विजिबल इनेबल है उसको आपको डिसेबल कर देना है। अगर आप अपने यूट्यूब चैनल का लोगो लगाना चाहते हैं तो सिंपली आपको कस्टम इमेज पे जाना और आप पिक इमेज पे क्लिक करके आप अपने यूट्यूब चैनल का लोगो लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टाइलिश PNG पे आना है। तो दोस्तों, आपको सिंपली पहले आपको जर्नल पे आना है और जो अंचूर X है इसको आपको अनसेट कर देना है और जो अंचूर Y है ये सेंटर है तो इसको भी अनसेट कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली जनरेटेड एल्बम आर्ट में आना है और जो लास्ट टिक इनेबल है इसको आपको डिसेबल कर देना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे इमेज में भी ब्लर आ रहा है। तो सिंपली हम ब्लर पे जाएंगे और इसको भी डिसेबल कर देंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा जो स्टाइलिश टेक्स्ट PNG था वो शो हो चुका है। दोस्तों, आपने बहुत से रिंगटोन में देखे होंगे यहाँ पे लव की जगह मूड लिखा होता है या फिर एनलोन लिखा होता है। तो दोस्तों, आप इस टेक्स्ट को यहाँ पे इमेज पे क्लिक करके आप बदल सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इमेज कैसे बनाया जाता है, जो स्टाइलिश टेक्स्ट होते हैं कैसे बनाया जाता है, तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, उस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो फिलहाल मैं इसको अभी रहने दूंगा। तो उसके बाद आपको सिंपली आना है यहाँ पे एक्सेप्ट टेक्स्ट पे। एक्सेप्ट टेक्स्ट पे आने के बाद सिंपली आपको जर्नल पे क्लिक करना है और जो अंचूर Y है इसको आपको यहाँ पे अनसेट कर देना है। तो हमारा ये भी शो हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट डिस्क्लाइन पे जाएंगे और यहाँ पे जो अंचूर Y है इसको भी हम अनसेट कर देंगे। उसके बाद आपको सिंपली बार्स पे आना है और बार्स पे आने के बाद सिंपली आपको फिर से बार्स पे आ जाना है और जो यहाँ पे बार विथ है इसको आपको यहाँ पे जो 0 है इसको आपको यहाँ पे 0.950 कर देना है, यानी 0.950 यहाँ पे कर देना है। तो हमने इसको भी यहाँ पे कर दिया और हमारा बार भी शो हो चुका है। देन आपको यहाँ पे डिस्क्लाइन फोटो पे आना है और डिस्क्लाइन फोटो पे आने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले जर्नल पे आ जाना है। सॉरी गाइज, आपको सबसे पहले जनरेटेड एल्बम आर्ट पे आना है और यहाँ पे जो लास्ट टिक इनेबल है इसको आपको डिसेबल कर देना है और डिसेबल करने के बाद सिंपली आपको इमेज में जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मास्क इमेज में जाना है। तो मास्क इमेज में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे यूज डिफ़ॉल्ट कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे ये इमेज शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट फोटो पे जाना है। देन आपको जनरेटेड एल्बम आर्ट पे जाना है और ये जो लास्ट टिक इनेबल है इसको डिसेबल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से इमेज में जाना है और इमेज पे जाने के बाद आपको यहाँ पे मास्क इमेज पे क्लिक करना है और इसको भी यूज डिफ़ॉल्ट कर देना है। तो ये भी शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मोशन ब्लर इफेक्ट पे जाना है। यहाँ पे आपको जर्नल पे जाना है और आपको जो विजुअल डिसेबल है इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पे अपीयरेंस पे जाना है और जो दोनों टिक यहाँ पे डिसेबल है इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद सिंपली आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद सिंपली आपको योर फोटो पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे जर्नल पे आना है और पोजीशन को आपको यहाँ पे 500 कर देना है। तो हम इसको 500 कर देते हैं और नीचे वाला भी आपको 500 कर देना है। देन आपको यहाँ पे एलिमेंट पोजीशन पे जाना है, इसको भी आपको यहाँ पे 500 कर देना है। तो हम इसको भी 500 कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे वाले को भी 500 कर देना है। देन आपको यहाँ पे इमेज पे जाना है
तो हम इमेज पे चले जाते हैं और जो यहाँ पे मास्क इमेज है इसको आपको यहाँ पे यूज डिफ़ॉल्ट कर देना है। यूज डिफ़ॉल्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जनरेटेड एल्बम आर्ट पे आना है और जो लास्ट टिक इनेबल है इसको आपको डिसेबल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इमेज लगा लेना है, तो हम इमेज पे क्लिक करेंगे और पहले आपको इसको यूज डिफ़ॉल्ट कर लेना है, फिर आपको पिक इमेज करना है और आप जिस इमेज पे रिंगटोन बनाना चाहते हैं वो इमेज आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों हमने इमेज को लगा दिया है और आप देख पा रहे होंगे इमेज टेम्पलेट के अकॉर्डिंग सही नहीं लग रहा है और जो कॉलिंग बटन बार वगैरह हैं वो भी सही से नहीं दिख रहे हैं। तो इसको हम सही करने के लिए हम हाफ साइड विग्नेट का यूज़ करेंगे और हमें बहुत से कमेंट भी आते हैं कि भाई आप हाफ साइड ब्लैक कैसे कर लेते हो रिंगटोन में, तो वो भी हम आपको आज बताने वाले हैं। दोस्तों हमें एवी प्लेयर से हाफ साइड विग्नेट यूज़ नहीं कर सकते, तो उसके लिए हमें पिक्सआर्ट एप्लीकेशन में आना पड़ेगा। तो आइए हम पिक्सआर्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों हमने पिक्सआर्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, ऑल फोटोज़ पे क्लिक करना है, बैकग्राउंड्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बैकग्राउंड को ब्लैक सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करना है, क्रॉप पे क्लिक करना है, 16:9 यहाँ पे 9 पे सिलेक्ट कर लेना है फ्रेम। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली सही के टिक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जिस इमेज पे आपको रिंगटोन को बनाना है आपको यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करके उस इमेज को ऐड कर लेना है। तो आइए हम जल्दी से इमेज को ऐड कर लेते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पे इमेज को ऐड कर दिया है। इमेज को ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे हल्का से इसको बड़ा करना है और इमेज के अकॉर्डिंग इसे राइट या लेफ्ट साइड आपको यहाँ पे ऐड कर देना है। तो हम इसे राइट साइड इसे ऐड कर देते हैं कुछ इस तरह से। दोस्तों आपको यहाँ पे फुल साइज में ऐड नहीं करना है, हल्का सा आपको इमेज को छोटा ही रखना है। तो हम इसे कुछ इस तरह से ऐड कर देते हैं। ऐड करने के बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन में हमने 2 PNG इमेजेस का लिंक दे दिया है जो कि हाफ एंड फुल विग्नेट इमेजेस का लिंक है। आप उसे सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले आपको हाफ विग्नेट इमेज को ऐड करना है। तो आइए हम जल्दी से हाफ विग्नेट इमेज को ऐड कर लेते हैं। इमेज ऐड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे फ्लिप रोटेट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे 3rd नंबर का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको इसे बड़ा कर देना है इमेज के अकॉर्डिंग आपको, और यहाँ पे आप इसे छोटा कर सकते हैं अपने इमेज के अकॉर्डिंग। तो हम इसे छोटा कर दे रहे हैं और इमेज को हम इसे हल्का सा और इधर कर देते हैं कुछ इस तरह से, और आपके यहाँ पे विग्नेट इमेज को इसी के अनुसार आपको लगा देना है। तो दोस्तों हमने हाफ विग्नेट इमेज को कुछ इस तरह से लगा दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे फुल विग्नेट इमेज को यहाँ पे ऐड कर देना है। दोस्तों हमने फुल विग्नेट इमेज को भी ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद सिंपली आपको इमेज के अकॉर्डिंग से पूरा फिल कर देना है कुछ इस तरह से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये पूरा फिल हो चुका है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि जो विग्नेट का जो ऑपेसिटी है उसे कम करना तो आप इसे कम कर सकते हैं या फिर उतना ही रहने दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सिंपली आपको सही के टिक पे क्लिक कर देना है और आपको हल्का सा फोटो का जो सैचुरेशन है उसका आपको बढ़ा देना है। तो इफेक्ट्स पे जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे कलर्स पे जाना है। तो हम कलर्स पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपको सैचुरेशन पे जाना है और सैचुरेशन को आपको यहाँ पे 59 के आसपास रख देना है। तो हम इसे 58 यहाँ पे 59 सेलेक्ट कर देते हैं। देन आपको सही के टिक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डाउनलोड्स पे क्लिक करके इमेज को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको फिर से एवी प्लेयर एप्लीकेशन में आ जाना है। दोस्तों हमने एवी प्लेयर एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है, योर फोटो पे क्लिक करना है, इमेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कस्टम इमेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पिक इमेज पे क्लिक करके जो अभी आपने पिक्सआर्ट एप्लीकेशन से फोटो एडिट किया था उसे आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पहले के अकॉर्डिंग जो है रिंगटोन वीडियो काफ़ी बेहतर लग रहा है। दोस्तों अगर आप इसमें म्यूजिक ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे 3 लाइन्स पे क्लिक करना है और आप यहाँ पे लाइब्रेरीज पे क्लिक करके अपने फोल्डर से कोई भी म्यूजिक यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे वीडियो को अगर एक्सपोर्ट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट आइकन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे वीडियो बिट में आपको 3464 यहाँ पे लिख देना है। तो हम इसमें 3464 लिख देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वीडियो हाइट में 1949 यहाँ पे लिख देना है। तो हम इसमें 1949 लिख देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली एक्सपोर्ट पे क्लिक करके आपको इसको एक्सपोर्ट कर देना है। जैसे एक्सपोर्ट फिनिश हो जाएगा उसके बाद ये वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इस प्रकार की अमेजिंग वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मैं आपसे फिर मिलूंगा ऐसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।